हेलो गाइस, आप सभी को प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है परमीला पवार और गांव का नाम है खोलगढ़, जो कि प्रताप नगर क्षेत्र में पड़ता है। मेरी ब्लॉगिंग की शुरुआत हो रही करीबन 10 बजे से और आज हो रही गाइस बारिश। आज बारिश का मौसम है और आप सबको दिखाती हूँ मैं आज का मौसम का नज़ारा किस प्रकार से है। तो गाइस आज होने लग गई है बारिश। देखो आज का मौसम का नज़ारा इस प्रकार से है। आज बारिश होने लग गई है और बहुत ज़्यादा। आहारे मुखड़ी तेरी बुरासी जय फूल सुआ बुरासी जय फूल घड़ी घड़ी प्यारा सुआ मन माजी रूलो भागी मन मा। गाइस मैं बनाने लग गई हूँ कढ़ी और आज है बरसात का मौसम और मैं बना रही हूँ अभी कढ़ी बना रही हूँ और चावल रख दिए मैंने चूल्हे में बनाने के लिए और बनाती हूँ कढ़ी और भात। कढ़ी बनाने के लिए मैंने आटे की कढ़ी बना रही हूँ मैं गेहूं के आटे की। कढ़ी में डालने के लिए ला दिया मैंने, ये देखो धनिया के पत्ते, इसको डालती हूँ। अब देखो गाइस चूल्हे में रख रखा मैंने भात, ये देखो हम लग गए गाइस खाना खाने। ये देखो ये बना रख दी मैंने कढ़ी और ये भात बना दिया है और हम खाने लग गए। अब खाते हैं गाइस। अब ठीक है गाइस, मिलते हैं खाने के बाद। चारा खाने आ रखी है। ये देखो ये गोंदिया आटा और ये मैठा पीस दिया मैंने और इसके बनाएंगे हम आज स्वाले। ये देखो गाइस ये रख दिया हमने चूल्हे में तेल, ये रही बनाने के लिए। ये देखो गाइस बनाने लग गए मैं स्वाले, दिखाती हूँ कैसे बनते हैं। तो पारे कर दे यहाँ चिड़ा अंत मैं बनाने लग गई गाइस स्वाले।
तुम दागड़े स्वामी खुद क्या के छा स्वामी खुद क्या के छा मैं ते घर माना छोड़िया सोचया के छा मैं ते सोचया के छा तुम दागड़े स्वामी खुद क्या के छा स्वामी खुद क्या के छा सोबत मंगा बनू यार दिन तमन भी खा ली और अबरी नहीं होती अंजी बड़े खा रोटी बड़े खाता बाबा दादी अप्रैल में ओळख हुआ असाबरी बार अंजुबन अप्रैल माता का मेरे वाला आने मेरे वाला आने चाहती मैं मेरे बर्थडे ऑन जय ना आगे पहले बेवनी वाला तब ऑनलाइन मेरा बर्थडे ते अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं याद मैं बताऊंगा पर डेट ऑफ बर्थ मेरा चाहिए तो 4 तारीख अप्रैल और भी तो कावा दिया ओए और बताते हैं 5 वर्ष मेरे वाला आ रही इधर मेरा बर्थडे जून बन गए मेरे साले, ये बन के हो गए रेडी। आज बना दी मैंने स्वाले। आज था बरसात का मौसम और ये बन गई। देखो गाइस, हम खाने लग गए स्वाले, बहुत ही अच्छे हो रहे। कैसे हो रहे रूबी? बहुत अच्छे। कैसे हो रहे रोबिन? बहुत अच्छे। तो गाइस, रात को दिख रहा इस प्रकार से नज़ारा हमारे घर से। हेलो गाइस, हम आ गए हैं अपने कमरे पे और टाइम हो गया है 7। आज हमने खा लिया जल्दी खाना, इसलिए हम आज जल्दी आ गए अपने कमरे पे। और आज दिन को बनाई थी हमने कड़ी चावल और शाम को बनाए हमने स्वाले। आज दिन में हमारा काम था खाना ही बनाने का और खाना ही खाने का। आज दिन में हो रही थी बारिश, इस प्रकार से आज हमने खाना ही बनाने का काम किया है और कुछ काम नहीं किया। और खाना बनाया, खाना खाए और सोते रहे। आज यही काम था हमारा। और बारिश के टाइम करते भी क्या, बारिश हो रही थी बाहर और कहाँ जाना था बारिश के टाइम में, और हम इसलिए घर ही पे थे। और आज बच्चे स्कूल भी नहीं गए बारिश की वजह से, इसलिए आज घर ही पे थे सब के सब। और आज हम बैठे रहे बारिश में और कुछ नहीं किया गाइस। और आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना दोस्तों, और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलना दोस्तों। मिलते हैं आप सबको नेक्स्ट ब्लॉग में। ब्लॉग का नाम है परमिला पंवार ब्लॉग, और परमिला पंवार ब्लॉग पे जाके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइए गाइस। मिलते हैं आप सबको नेक्स्ट ब्लॉग में। आप लोगों को बाय बाय।